मिश्रा जी करोड़पति आदमी है, ऐसे थोड़ी। सोने का अंडा देने वाली मुर्गी मिश्रा जी की यहाँ थी। मिश्रा जी के पता तो थे जो कुछ कहानी है सोने का अंडा देने वाली। आपके लिए भी बनवाना है ना? क्या क्या होता जा रहा है मिश्रा जी? अच्छा आप वाइफ आई हो घर पर, दो अंडे खाने मिल रहे हैं। खुद ही बनाते हो क्या? जब कैमरा शायद नीचे से